हेलो, कैसे हैं आप सभी। मैं बहुत अच्छा हूँ। मैं एक बधिर व्यक्ति हूँ। आज मैं आपको वैदिक 9 न्यूट्रिशन के बारे में बताने के लिए आया हूँ। बहुत समय पहले से मुझे स्किन एलर्जी की प्रॉब्लम थी, यूरिन इन्फेक्शन की प्रॉब्लम थी, और जब भी मैं हमेशा डॉक्टरों की मेडिसिन्स ले लेकर काम चला रहा था, लेकिन मुझे कोई आराम नहीं मिला। ये देखिए वैदिक 9 न्यूट्रिशन, जिस दिन मुझे मेरे एक बधिर दोस्त कमल जी ने गुड़गांव से इसके बारे में बताया, मुझे इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला। मुझे आज 4 महीने इस्तेमाल करते हो चुके हैं, और साथ साथ मेरी सांस लेने की प्रॉब्लम भी ठीक हो गई है। तो थैंक यू सो मच कमल जी, थैंक यू सो मच वैदिक मैनेजमेंट, थैंक यू दीपक जी, थैंक यू।